जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम। दोस्तों, जो आप आवाज़ सुन रहे हो वो आवाज़ किसकी आ रही है? तो वो आवाज़ है टाइमिंग चेन की। तो हम उसको रिप्लेस करने के बाद कैसी आवाज़ आएगी, तो आवाज़ एक बार सुन लीजिए। तो एक आवाज़ जो जेन्युइन आवाज़ होती है जो गाड़ी की, वही आवाज़ हम रिप्लेस करेंगे। तो पूरी प्रोसेस हम दिखाने वाले हैं, तो बने रहिए हमारी वीडियो में। तो दोनों टायर को हम जैक स्टैंड पर लगा देंगे तो सरलता रहेगी खोलने में। उसके बाद बम्पर को भी निकाल देंगे। तो स्टेप बाय स्टेप हम आगे बढ़ेंगे। उसके बाद हम इंजन ऑयल को पूरा निकालने वाले हैं। तो इंजन ऑयल निकालना ज़रूरी है क्योंकि चैम्बर खोलना पड़ेगा, टाइमिंग कवर खोलना है, टाइमिंग चेन बदलनी है, तो इंजन ऑयल को निकालना पड़ेगा। तो एक बाउल में इंजन ऑयल को बदलेंगे। उसके बाद फैन बेल्ट को निकालने वाले। तो फैन बेल्ट निकालने के लिए 15 नंबर का स्पेन जो रिंग पान हम बोलते हैं, उससे उसको धक्का देकर रिप्लेस कर लेंगे, बाहर निकाल देंगे। उसके बाद ऑयल चैम्बर को खोल दिया, माउंटिंग को खोल दिया, और एसी का जो होता है उसके नीचे जैक स्टैंड का रख कर पूरी बॉडी को रख देना है। तो गाइस, कूलेंट को भी निकाल दो तो बहुत अच्छा रहेगा क्योंकि वाटर पंप खोलना होता है। तो ये वाटर पंप की पोजीशन इधर होती है। वाटर पंप हमने खोल दिया है। उसके बाद इधर होता है टेस्टनर बेरिंग, जो उसको भी हमने खोल दिया है, सभी चीज़ कूलेंट। तो इसको टेस्टनर बेरिंग बोलते हैं, और ये है वाटर पंप। दोनों चीज़ को हमने बाहर निकाल दिया। उसके बाद रहता है तो एक टाइमिंग कवर है। तो टाइमिंग कवर के राउंड के सभी बॉल को खोल देना है। खोलने के बाद की पोजीशन ऐसी है। तो जो बोला था टाइमिंग कवर क्यों टाइमिंग चेन बदलनी है, तो वही। तो ये टाइमिंग का लॉक कर देना है, और इधर से भी लॉक होगा टाइमिंग का, और इधर टाइमिंग हमको दिखेगा। तो टाइमिंग एग्जैक्टली कैसा दिखेगा वो आप देखना है। अभी ग्रीन कलर के लाइट में दिखा रहा हूँ, ओके, वही टाइमिंग है, उसका पोजीशन है। तो गाइस, टाइमिंग चेन बाहर निकालनी है क्योंकि नया डालना है। तो ये टाइमिंग चेन बिगड़ी क्यों है, तो बहुत लूज़ हो रखी थी, इसलिए उसकी आवाज़ आ रही थी। 6 नंबर की गोटी से हम उसका गाइड का पन्ना खोल देंगे, और दोनों चीज़ खोलने के बाद ये सब निकल जाएगा। तो पूरा हम साफ़ सफाई कर देंगे इसका अच्छे से। पैकिंग वगैरह हम सब कुछ लाए सामान। तो आपको एक बार सामान भी दिखा देता हूँ कौन कौन सी चीज़ सामान में। तो ये सिलिकॉन 3 ट्यूब है हम वापरेंगे, और ये सील ऑयल पंप की, और ये है टाइमिंग चेन पूरा नया, सब चीज़ किट पूरा नया, और ये ऊपर की पुल्ली जो बड़ी वाली पुल्ली बोलते हैं, और ये आगे हम बताएं तो ये छोटी वाली पुल्ली है। पूरी किट नहीं डालनी, ज़रूरत नहीं होती पर डालनी चाहिए। ये है टाइमिंग चेक, और गाइड है, चेन गाइड बोलते हैं। तो हम सब सामान को हम लगा देंगे। तो ये पूरा दिखने के बाद ये पैकिंग भी नहीं है, और ये पुलर, इसको मैग्नेट पुलर बोलते हैं। इससे भी लॉक करके हम टाइट कर सकते हैं बॉल को, जो 12 वगैरह जो उधर मिल जाएगा। तो पूरी चीज़ को हम फिर से वापस सब चीज़ हम फिट कर देंगे। पूरा फिट करने के बाद वो आप आवाज़ सुनिए अभी, जो पहले वाला कंपनी वाला आवाज़ जो आपने पहले से सुना था वो आवाज़, और यही सामान। तो अच्छा लगे तो आपके दोस्तों को शेयर कीजिए। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।